क्या आप जानते हैं कि एक छींक 160 किलोमीटर की स्पीड से निकल सकती है? ये बात एमआईटी के साइंटिस्ट ने अपनी स्टडी फ्लूइड डायनामिक ऑफ डिजीज ट्रांसमिशन के अंदर साबित की है। जब हम छींकते हैं तो हमारे मुंह से हवा और छोटे छोटे बूंदे इतनी तेजी से निकलते हैं कि ये हमारे आसपास के लोगों तक इंस्टेंटली पहुंच जाते हैं। यही वजह है कि डॉक्टर्स हमेशा कहते हैं कि छींकते वक्त अपने मुंह और नाक के ऊपर हाथ रखा जाए ताकि जर्म्स दूसरों तक ना फैलें। सोचिए 160 किलोमीटर पर आवर, ये तो एक छोटी गाड़ी जितनी स्पीड बन जाती है।